पता है कि ये डिफीजर जो है ना, हम इसके अंदर चेम्बर डालना है, लिहाजा ये डब्बे को अभी हम लोगों ने काटा है, काट के इसको नीचे की प्लेट निकाली है। अब आपके सामने पूरा स्टोर तैयार करेंगे, फिर अगला स्टेप दिखाएंगे, आप लोगों को दिखाएंगे कि किस तरीके से ये चेम्बर डलता है। ये तो कंपनी चेम्बर डालती है, कंपनी मैनुफैक्चर दिलाता है, एक हम हैंड मैनुफैक्चर दिलाएगा ये, यानी हाथ से मैनुफैक्चर करके हम इसको जो है ना वो ऑटो प्ले करेंगे। ऑटो प्ले तो दोस्तों देख लिया आपने, इंशाल्लाह चेम्बर डालेंगे और आपको दिखाएंगे। पहले भी एक पेल कंपनी का इसी साइज़ का तो फ्रिज बनाया था, रेड कलर में था, अब ये ब्लैक कलर में, ये भी GT है, वो भी GT था। तो इंशाल्लाह इसका भी जो है चेम्बर डाल के आपको Gracias.